अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो भाई लोग? मेरा नाम है रजवान और मैं अपने पार्टनर के साथ मिलकर शुरू करने वाला हूँ पोल्ट्री फार्मिंग। और आज है डे 1। पोल्ट्री का काम शुरू करने के लिए बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट की जरूरत होती है और इन्वेस्टमेंट के नाम पे हमारे पास है ये टूटे जूते, जेब है एकदम खाली और मुंह में है बड़ी बड़ी फूते। और ये है हमारा फार्म जिसकी सफाई सुथराई का काम चल रहा है। सफाई का काम मुकम्मल करने के बाद चूना करेंगे और हमने ये काम मुकम्मल करना है सिर्फ 3 दिन में, क्योंकि 3 दिन बाद हमारा चूजा डिलीवर होगा। इसलिए भाई हर काम परफेक्ट होना चाहिए। अभी मौसम भी काफी खराब चल रहा है, देखेंगे आगे होता है क्या। काम करते करते मौसम भी बिल्कुल साफ हो गया। इसके बाद इतनी शदीद प्यास लगी कि पानी पीने चले गए। यह मशहूर मारूफ शख्सियत का तारुफ मैं आपको आने वाली किसी वीडियो में दूंगा। पीपल के नीचे बैठकर ठंडे पानी का गिलास मुंह को लगाया, क्या हुआ, मजा नहीं आया? तो भाई मजे के लिए फॉलो कर लो ना। तो इसी के चलते अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखें। खुदा हाफिज।